बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हकीम मोहम्मद बूटा अपने यूट्यूब चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर है और आपको सलाम अर्ज़ करता है। क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आपका ढेरों खुशियाँ और बरकतें नाज़िल फरमाए। नाजरीन, आज मैं बहुत ही प्यारी वीडियो लेकर आया हूँ आपके लिए बहुत ही प्यारी इन्फॉर्मेशन है मौसम के हवाले से। जैसा कि आपको मालूम है कि मौसम सर्द है, ठंडी हवाएं चल रही हैं, धुंध का दौर दौरा है। तो इस मौसम में ख़ास तौर पर खुश खांसी, गले की खराश, टॉन्सिल, सीने की खड़खड़ाहट, जमी हुई बलगम के अखराज के लिए किसी ख़ास चीज़ की ज़रूरत है, क्योंकि ये मसला हर तकरीबन आदमी फेस कर रहा है। तो इसके लिए मैं बहुत ही प्यारा नुस्खा लेकर आया हूँ। नाजरीन, अगर आप ये मेरा नुस्खा बना लेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ये जो मसले मैंने ऊपर डिस्कस किए हैं इंशाअल्लाह आपके दूर हो जाएंगे। बहुत ही आम चीज़ें हैं जिनका नुस्खा बनाना है। आपने कागज़ पेंसिल पकड़ लीजिए और नुस्खा नोट फरमाइए। आपने करना क्या है कि हल्दी लेनी है 50 ग्राम, मलट्ठी 100 ग्राम, सहागा सफ़ेद खाम हालत में 100 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम, गऊ ज़ुबान 100 ग्राम। इन तमाम चीज़ों को साफ़ सुथरी करके आपने सफ़ू बनाकर इसमें 500 mg के कैप्सूल भर लें। एक कैप्सूल सुबह, एक शाम। हमरा कावा बनाना है आपने। कावा सौंफ, अदरक और पुदीने का कावा, इससे ये इस्तेमाल करना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी खुश खांसी, गले की खराश, टॉन्सिल्स, सीने की खड़खड़ाहट और आपकी जो बलगम जमी हुई है उसको उखाड़ने के लिए ये अक्सीर का दर्जा रखती है। नाजरीन, ये बहुत ही प्यारा नुस्खा है, इसको आप आजमाएं और मुझे दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको फ़ायदा होगा। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। मेरी अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने कमेंट्स में मुझे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मिलेंगे नई वीडियो के साथ। हकीम मोहम्मद बूटा, रमज़ान दुआखाना, गार्डन टाउन, मुल्तान, पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़।